ये है पुलाव की रेसिपी। ये जो भी आपने मटेरियल इसमें डालना है, वेजिटेबल है, जैसे मैंने थोड़ा सा पनीर लिया है, थोड़ी सी मटर है, थोड़ा सा प्याज है, थोड़ा सा आलू है, गोभी, मशरूम, जो आप डालना चाहें, मसाले जो आप डालना चाहें वो सब इसमें डालिए। इसमें घी कोई ज़रूरत नहीं है, आपकी चॉइस हो घी डालिए वरना छोड़ दीजिए। इसको सबको डाला है। देन मैंने माइक्रोवेव को इस टेक्सचर को डाल के माइक्रो की 100% पावर पे इनको 4 मिनट के लिए माइक्रो करना है, ताकि जो वेजिटेबल है इनका रॉ इफेक्ट ख़त्म हो जाए। ये मैंने इनको 4 मिनट का टाइम दिया, ये सारा टेक्सचर मिला के मैंने रखा और माइक्रो के अंदर रख के इसको स्टार्ट कर दिया। देखिए अब ये टाइम पूरा हो गया है और ये रेडी है। अब इस वेजिटेबल को, जो हमने रॉ इफेक्ट कम करने के लिए वेजिटेबल रखी थी, ये जो वेजिटेबल है इसमें हमने ये सोक करे हुए राइस और इसका डबल पानी डाल देना है। देन माइक्रो के अंदर रखना है। मैं आगे बताता हूँ। देखिए अब इस टेक्सचर में इसमें हमने चावल मिक्स कर दिए हैं, ये देखिए, ठीक है। देन इसको माइक्रो के ढक्कन ढक के माइक्रो के अंदर रख के हमने इसे 12 मिनट माइक्रो करना है। देखिए ये हमने 12 मिनट टाइम दिया और इस माइक्रो को स्टार्ट कर दिया है, तो नहीं चल पाया। देन टाइम आने के बाद देखते हैं क्या होता है। ये पुलाव रेडी हुए हैं, टाइम पूरा हो गया है और ये हमने निकाले पुलाव। ना भी देखिए परफेक्ट। मैं आपको भी दिखाता हूँ सर्व करके। देखिए पुलाव रेडी है। थैंक यू।